एग्जाम्पल, अगर ये डबल लॉक है और कोई भी चोर अगर इस बैग को चोरी करता है, भले ही आपका लॉक गला रहा है, वो आपके बगल में बैठेगा, धीरे से सॉल्ट डालेगा, सॉल्ट डालने के साथ पेन लेगा, पेन को लेके वो इस चेन में लगाएगा, कहीं पे भी ऐसे पकड़ेगा, ठीक है, और उसे एक बार ऐसे डाला ना चेन में, ये देखो ये आपकी चेन खुल गई। और ये फॉर एग्जाम्पल ये ज्वेलरी बॉक्स है, वो उसने निकाला आराम से, पकड़ो भैया, और ये लॉक है, उसको 2 बार ये आगे पीछे घुमाएगा, ऐसे करके ऐसे, ये लॉक हो गया। आप समझोगे हमारा बैग लॉक है, सामान चोरी हो जाएगा। वो महिला गोल्ड, हाँ, इसलिए जो है बैग पर भरोसा मत करो, चेन खुल जाती है, बिल्कुल भरोसा नहीं करना है इस कंपनी पे।